हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैंने एक फ्लिपकार्ट से एक माइक परचेस की है। ग्रेनारो ब्रांड का है। ग्रेनारो वायरलेस माइक। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर है या ब्लॉगर है तो ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। सबसे पहले देखते हैं इसकी पैकेजिंग। पैकेजिंग काफ़ी प्रीमियम और क्लीन लग रही है। पैकेजिंग तो बहुत बढ़िया है दोस्तों। आगे से है, ये पीछे से है। काफ़ी अच्छा है। अच्छा फोटो में तो अच्छा दिख रहा है, अंदर क्या मालूम होगा, देखना पड़ेगा। पैकेजिंग अच्छा है। कुछ अलग ही वाइब मिल रहा है। बहुत अच्छा है। अभी हम खोलने की कोशिश कर रहा है। एक हाथ से खोल रहा है, एक हाथ से मोबाइल पकड़ रहा है। बुरा मत मानना दोस्तों, अभी हम धीरे धीरे करके एक एक चीज़ खरीद रहा है। ये मैंने माइक यूट्यूब में देखा था, इसलिए मैं भी परचेस किया। हाँ, इसमें ये केस आप बॉक्स को ओपन करते हैं और सबसे पहले हमें मिलता है ये कुछ नोट्स, ये कुछ पेपर वगैरह। हम्म, अभी इसके अंदर क्या क्या है वह देखना पड़ेगा। अभी हम खोल रहा है, निकल ही नहीं रहा है साला। हाँ, इसके अंदर वायरलेस ट्रांसमीटर और रिसीवर, साथ में चार्जिंग केबल और यूज़र मैनुअल और मॉडल के अनुसार एडाप्टर एंड एसेसरीज भी है, मिलता है। अभी मेन पार्ट को खोलेगा। हाँ, ये है ग्रेनारो का वायरलेस माइक्रोफोन। अच्छा दिख रहा है, अच्छा दिख रहा है। इसमें चार्जिंग भी मिल रहा है। ये छोटे छोटे बर्ड है। कितना सुंदर दिख रहा है, अलग ही टाइप का लग रहा है। ये देखिए, ये राइट राइट का है ये। हम्म, बहुत अच्छा दिख रहा है। अब से मैं इसी माइक से अपना वॉइस रिकॉर्ड करेगा वीडियो में। ये ट्रांसमीटर है। हाँ हाँ, यूएसबी, यूएसबी टाइप सी और रिसीवर। मुझे तो अच्छा दिख रहा है, अभी यूज़ करके ही मालूम पड़ेगा कि कैसा है। ये माइक मुझे फ्लिपकार्ट में 2287 समथिंग ऐसा मिला था। हाँ, अभी इसके प्राइस 2000 ऐसा समथिंग हो रहा है। इस माइक में नॉइस रिडक्शन, म्यूट फंक्शन एंड वायरलेस कनेक्टिविटी जैसे फीचर्स मिलते हैं। इसे एंड्रॉयड और आईफोन और कुछ कैमरों में मॉडल के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। अब से मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको ही यूज़ करेगा। इसे कनेक्ट करके इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करेगा और देखेंगे ये माइक कितना अच्छा परफॉर्मेंस करती है। अगर आपको ये माइक परचेस करना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस दिन मैं यूज़ करके आपको बताऊंगा इसका रिव्यू कैसा है, लेकिन देखने में तो अच्छा है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपना प्यार भी दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज हम आपसे विदा लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।